हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज ये हमारे पास रिपेयर होने के लिए आई है आईवा की 14 इंच की एलईडी है दोस्तों, जिसमें प्रॉब्लम है कि एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, 100% आवाज़ है, बट इसमें जब बंद करके चलाते हैं ना तो लगभग कुछ देर आवाज़ ठीक रहती है, 10 से 15 मिनट आवाज़ ठीक आती है, फिर उसके बाद में हल्के हल्के आवाज़ कम हो जाती है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं इसमें कितनी आवाज़ आ रही है। फुल आवाज़ है, आपको सुनाई भी नहीं देती होगी शायद ठीक से। तो दोस्तों, हम इसको खोल के देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, आप लोग हमारे चैनल पे अगर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लें। तो फ्रेंड्स, मैं फटाफट से इसको खोल देता हूँ। दोस्तों, मैंने वीडियो को फॉरवर्ड कर दिया है ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। बने रहिए वीडियो में एंड तक। तो फ्रेंड, इसका पैनल मैंने हटा दिया है इसमें से। इसको एक साइड करते हैं पहले। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं इसकी पीसीबी ये रही। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये रहा इसके स्पीकर। आपको दिखाऊंगा, ये रहा इसके स्पीकर। और स्पीकर की हम बेस देखेंगे कहाँ पे लगी हुई है। दोस्तों, ये देख सकते हैं आप लोग, स्पीकर की बेस यहाँ पे लगी हुई है। तो यानी कि यहाँ पे ये कैपेसिटर ख़राब हो सकता है, ये जिससे कि आवाज़ कम हो जाती होगी। और बाकी तो सब कुछ सही लग रहा है इसमें। फ्रेंड्स, हम एक बार कैपेसिटर चेंज करेंगे इसका। ये देख सकते हैं दोस्तों, 16 वोल्ट 470 यूएफ का लगा हुआ है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये लोग देख सकते हैं। अभी मेरे पास क्या 16 वोल्ट 470 यूएफ अवेलेबल नहीं है, तो मैं लगाऊंगा इसमें 40 वोल्ट 470 यूएफ। तो गाइस, एक बार इसमें प्लस और माइनस देख के लगाना है। ये आ गया इसका प्लस, और ये आ गया ग्राउंड। देख सकते हैं आप लोग। इसको ऐसे कर दूंगा मैं। ऐसे ही रहने देंगे। थोड़ा सा टेप लगा देंगे, और फ्रेंड्स, फटाफट से हम पैनल सेट कर देंगे।
देखिए दोस्तों, इसमें पैनल रख दिया है मैंने। एक बार इसको पहले ऐसे ही चला के देखेंगे। देखिए इंडिकेटर आ चुका है यहाँ पे। इसमें तो दोस्तों वाइट स्क्रीन आ गई। दोस्तों आई थी आवाज़ के लिए, बट इसमें वाइट स्क्रीन हो गई, कहीं लेने के देने ना पड़ जाए। एक बार फिर से लगाएंगे इसमें और दोबारा से चालू करेंगे। अल्लाह का शुक्र है ये ठीक हो गई है, ना भी लेने के देने पड़ जाते गाइस। कस्टमर भी बोलता मैं आवाज़ के लिए लेके आया था, पैनल कैसे ख़राब हो गया इसका। तो दोस्तों मैंने आवाज़ को बंद कर दिया है, क्योंकि अगर ज़्यादा देर चलाऊँगा ना तो कॉपीराइट आ जाएगा वीडियो पे, इसलिए बंद कर दिया है मैंने आवाज़। बट आवाज़ इसमें तेज़ आ रही है, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों सिर्फ इसमें कैपेसिटर की प्रॉब्लम थी, जो कि वीक हो गया था, तो इसलिए आवाज़ बंद हो जाती थी। कैपेसिटर चेंज कर दिया मैंने, तो आवाज़ भी अब ठीक आ रही है परफेक्ट तरीके से। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सो फ्रेंड्स, देखा आप लोगों ने कितनी जल्दी मैंने इसको ठीक कर दिया। तो दोस्तों आपको अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे इस चैनल पे ऐसी वीडियो मिलती रहती है। मिलते हैं किसी ने।